हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम टू इंडियन मॉम इन इज़राइल। वेलकम टू माय चैनल अगेन। कैसे हैं आप सब? सो एज़ यूजुअल मैं ऑफिस से आ गई हूँ, ईशा को नहलाया एंड अभी एलन गए हैं जिम। सो मेरा जो काम है ये है खाना बनाना एंड मैंने सोचा कि आपके साथ शेयर कर देती हूँ अनदर इंस्टेंट रेसिपी। ये इंस्टेंट है बट बहुत ही अच्छी लगती है एंड स्पेशली फॉर वर्किंग वुमेंस, वर्किंग मॉम्स, उनके लिए बहुत ही अच्छा है ये, अच्छी है ये रेसिपी। एंड ये रेसिपी है एक्चुअली मेरे मॉम एंड डैड दोनों की सिखाई हुई है, बिकॉज़ डैड थोड़ा अलग तरीके से बनाते हैं एंड माय मॉम शी इज़ लाइक इंस्टेंट रेसिपीज़ में तो वो एक नंबर है, बिकॉज शी इज़ ऑल्सो वर्किंग वूमेन एंड उन्हें भी टाइम नहीं मिलता था। सो ये मैंने उन्हीं से ही सीखा है। सो लेट्स स्टार्ट गाइस। मैं बनाने वाली हूँ आज मूंग की गीली सब्ज़ी। आई डोंट नो हाउ टू कॉल इट बट मूंग की गीली सब्ज़ी, इसे हम खाते हैं यूजुअली रोटी के साथ, नहीं तो जीरा राइस के साथ, बहुत अच्छी लगती है। सो लेट्स स्टार्ट। सो इसके लिए मूंग के लिए मैंने लिया है ये एक मीडियम साइज्ड ऑनियन एंड यहाँ पर है दो छोटे छोटे टोमेटोज़। इसे मैं इस चॉपर में, हमें ज़्यादा बारीक नहीं, डिपेंड्स आपके ऊपर है एक्चुअली, मैं बारीक मीडियम ही काटूँ, मतलब चॉप करूँगी इसे। पर मैं एक टिप देना चाहूँगी, ये मैनुअल चॉपर ज़रूर है, इसमें बहुत अच्छे से और बहुत बारीक कट जाता है सब कुछ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप इसमें ना बड़े बड़े बहुत ही मोटे मोटे पीसेस काट के डाल दें, बिकॉज फाइनली ये मशीन है और जो इसकी जो ब्लेड्स हैं वो, जो हम रोप खींचते हैं ना उससे वो चलती है। सो अगर आप ज़्यादा बड़ा बड़ा काट के डालेंगे ना इसके अंदर, तो वो ब्लेड्स जो है वो घूमेंगी नहीं अंदर, जैसे आप वो रोप खींचेंगे। सो देन उस वजह से क्या होगा कि वो रोप जो है टूट जाएगी एंड आपका मैनुअल चॉपर जो है वो काम से जाएगा। सो इससे अच्छा है कि ऐसे छोटे छोटे पीसेस काटे, ज़्यादा मोटा, मतलब ऐसा नहीं कि एक टमाटर के दो टुकड़े करके डाल दिए या चार टुकड़े। मैं एक टमाटर के जो है 8 टुकड़े करके डालती हूँ। प्याज के भी सेम वे में, मतलब इतने इतने पीसेस होते हैं मेरे, ये आप देख सकते हो यहाँ पर इतने पीसेस होते हैं, समझे? सो उस मतलब वैसे भी ऐसे भी आपका काम बहुत बच जाता है एंड आपका मैनुअल चॉपर जो है वो ज़्यादा ख़राब भी नहीं होगा। ओके फ्रेंड्स, तो ये रहे मूंग और मैं इस कुकर में बनाने वाली हूँ इसे। तो मैं ले रही हूँ मुट्ठी के हिसाब से। मैंने यहाँ पर लिया है 5 मुट्ठी मूंग। ऐसा कुछ नहीं है कि हर एक इंसान के लिए एक मुट्ठी, आप वैसे उस अंदाज से भी ले सकते हो। मैंने 5 लिया है, यहाँ पर हम लोग सिर्फ 2 ही हैं और मैं लंच बॉक्स नहीं लेके जाती हूँ काम पे, मतलब हमारे आज के डिनर के लिए और एलन के कल के लंच के लिए ये मैं बना रही हूँ। अब इसे जो है मैं धो लेती हूँ, आपको अच्छे से इसे धो लेना है। ऑलराइट गाइस, तो यहाँ पर मैंने ये मूंग जो है धो लिए हैं अच्छे से एंड मैंने इसी में धोया है, ना मैंने कोई अलग से बर्तन निकाला है ना कुछ। इसी में मैं अभी ऐड कर देती हूँ ये टोमेटो एंड ऑनियन। इसी में मैं ये 3/4 टेबल स्पून ऑफ मेरा जो ग्रीन मसाला है, इसमें कुछ नहीं है, सिर्फ ग्रीन चिली एंड कोरिएंडर है। 1 टेबल स्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट, ये कुछ मसाले। तो सबसे पहले ये टर्मरिक 1 टीस्पून, जीरा पाउडर 1 टीस्पून, रेड चिली पाउडर मैं ½ टीस्पून ही डाल रही हूँ बिकॉज वो ग्रीन मसाला जो है हमने डाला है। एंड ये धनिया पाउडर, ये होगा अप्रॉक्सीमेटली ½ टीस्पून ऑफ धनिया पाउडर एंड 1/4 टीस्पून गरम मसाला पाउडर। और अभी ये सॉल्ट मैं डाल रही हूँ 1 टीस्पून के करीब, 1 टीस्पून ही डाला है। एंड इसमें मैं डालूंगी अभी पानी अपने हिसाब से, आपको जितना ड्राई बनाना है, जितना ग्रेवी बनाना है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, उतना ही आप इसमें पानी डालें। इसमें तड़का नहीं लगता है, ना कोई झोंक लगता है, ना जीरा कड़ी पत्ते का तड़का, कुछ भी नहीं, बस ऐसे ही सब डाल देना है इसके अंदर।
पानी डालना है, तेल डालना है एंड बस गैस के ऊपर रख देना है। मैं यूजुअली इस क्वांटिटी के लिए 4 विसल्स लेती हूँ इन टोटल। 2 विसल्स जो है हाई फ्लेम पे एंड 2 विसल्स जो है लो फ्लेम पे। सो मैं इसमें अभी पानी डाल देती हूँ। सो फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने कुकर जो है आधा भर लिया है पानी से। सो 5 मुट्ठी यहाँ पर मूंग है एंड हाफ जो है भर लिया है मैंने पानी से ये कुकर। अब मैं इसे विसल्स लगाऊंगी एंड दैट्स इट गाइज। ये मैंने विसल लगा दिया है यहाँ पर एंड हाई फ्लेम है फ़िलहाल। 2 विसल्स हो जाने के बाद मैं इसे लो कर दूंगी एंड लो फ्लेम पे और 2 विसल्स लेने हैं हमें। सो ये मूंग रेडी हो चुकी है, देख सकते हैं। इसी तरह से चाहिए मुझे। ये आप सब्ज़ी की तरह रोटी के साथ भी खा सकते हैं और राइस के साथ भी खा सकते हैं। मैंने यहाँ पर बनाया है ये जीरा राइस, इसके साथ मैं सर्व करने वाली हूँ। सो गाइस, आपने देखा कि कितनी जल्दी बन गई मेरी मूंग की दाल। वो जो भी आप कहें उसे मूंग की सब्ज़ी या दाल जो भी कहें, मैं इस तरह से बना लेती हूँ इंस्टेंट अगर मुझे बनानी होती है और टाइम नहीं है मेरे पास डिनर के लिए। तो इस तरह से आप बनाकर ज़रूर देखें, बहुत ही जल्दी बन जाएगी। और गेस व्हाट, इट्स ऑयल फ्री। मैंने ऑयल मेंशन किया था, आप चाहो तो डाल सकते हो बट मैंने डाला नहीं बिकॉज़ मैं वैसे भी कम ऑयल में खाना बनाना पसंद करती हूँ। एंड इसमें अगर मुझे ऑप्शन है नो ऑयल का तो मैं ऑयल मैंने डाला ही नहीं, उसमें ज़रूरत ही नहीं पड़ी। सो सिर्फ मैंने राइस में जो है थोड़ा सा ऑयल डाला था, वो भी हाफ़ टी स्पून के करीब होगा। जीरा डाला था, जीरा राइस था आपने देखा, और थोड़ा सा ऑयल डाला था। सो ये बहुत ही हेल्दी रेसिपी है और मूंग तो वैसे भी हेल्दी होता है, स्पाइसेस है, ऑनियन है। सो जो भी मतलब ये रेसिपी पूरी की पूरी थी वो हेल्दी थी। आप ये डाइट भी अगर फॉलो करते हो तो आप डाइट उस समय भी बना सकते हो एंड बहुत ही टेस्टी बनी थी बाय द वे। सो अब मैं आपसे मिलती हूँ अपने नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, गुड नाइट। लाइला तोव, लाइला तोव मीन्स गुड नाइट इन हिब्रू। ओह हाँ, मैं आपको बताना भूल गई। यहाँ पर जो है एवरी विंटर में टाइम चेंज होता है, विच मीन्स कि हमारा जो है टाइमिंग आई थिंक 1 या 1.5 हफ्ता पहले चेंज हो गया था। अभी जो है डिफरेंस है इंडिया एंड इसराइल के बीच में, वो है 3.5 आवर्स। इस वजह से जो है यहाँ पर अंधेरा बहुत जल्दी हो जाता है। अभी फ़िलहाल बज रहे हैं 10:15 और बाहर जैसे कि अंधेरा है जैसे कि 12 बज गए हो रात के। मैं इवन ऑफिस से निकली थी आज 5:30 को, तब बहुत ही अंधेरा हो गया था। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे कि 8 साढ़े 8 बज गए कि पता नहीं कितने बज गए, बहुत देर हो गई है। आपको कैसी लगी मेरी ये रेसिपी मुझे बताना, एंड इफ़ यू लाइक इट प्लीज़ हिट द लाइक बटन। सब्सक्राइब की भी कर लेना, सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप मेरे वीडियोस देख रहे हैं एंड आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब बहुत इंपॉर्टेंट है, सब्सक्राइब करना मत भूलना गाइज। टेक केयर, बाय बाय, गुड नाइट, लाइला तो, लव यू।